फ्लोरा में बेसिकली ग्रीनरी इसके लिए है क्योंकि देखो इधर जो भी गेस्ट आता है वो बॉम्बे, पुणे या हैदराबाद मेन सिटी से आता है। उधर उनके पास झाड़ लगाने का ज़्यादा स्कोप है नहीं, तो इधर झाड़ लगाने का कारण ये है क्योंकि ग्रीनरी है और इससे ऑक्सीजन मिलता है, विटामिन डी मिलता है, और खास करके हम लोग फ्रूट्स वेजिटेबल्स का इसमें ग्रोथ में ज़्यादा ध्यान रखते हैं। जैसा फॉर एग्जांपल ये लीची का झाड़ है, इसमें हर ऑल्टरनेट ईयर लीची आता है। फिर उसके बाद मेरे पास इंसुलिन झाड़ है। ये झाड़ रहने से क्या होता है, एक तो गेस्ट जब आता है इधर वो रूम में बैठता नहीं है, झाड़ की वजह से वो बाहर एटमॉस्फेयर में घूमता है, उसको फ्रेश एयर मिलता है एंड क्लीन एयर मिलता है। इनफैक्ट यहाँ मेरे पास जगह छोटा है, अगर जगह बड़ा होता तो मैं फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स का पूरा जंगल ही बना देता है। अगर आपको कंक्रीट जंगल से बाहर आना है और फ्रेश एयर को एक्सपीरियंस करना है तो come to Flora Eco Stay in Lonavala and experience the fresh air that is there, and you will really feel the difference which